हेलो दोस्तों, मेरा नाम है शहजाद और आप देख रहे हैं अपना चैनल अली ऑटोमोटिव। दोस्तों आज हमारे हाथ में है ब्लू पॉइंट की 1/2 इंच SQ DR सुपर डुअल ड्यूटी इम्पैक्ट ड्राइवर रेंच। और आप देख सकते हैं यहाँ वार्निंग्स के स्टिकर हैं। ये ब्लू पॉइंट की ब्रांडिंग है। इससे आप 24 मिलीमीटर के बोल्ट्स आराम से खोल सकते हैं और टाइट कर सकते हैं। तब तक के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। धन्यवाद।